हेलो गाइस, सिली मिस्टेक मैकेनिकल सीरीज में ये आपका 8वां सीरीज है। तो गाइस, इसका पहले मैं उद्देश्य बता दूं। इसका उद्देश्य है अपना एवरी टॉपिक क्लियर अकॉर्डिंग टू सिलेबस, यानी सिलेबस के अनुसार प्रत्येक टॉपिक क्लियर करना। और ये बूंद मैंने क्यों बनाई है कि हम जैसे बूंद बूंद से गागर और सागर भर जाता है, उसी प्रकार मेरे छोटी छोटी ये जो बूंद है ना, जो कि आपको ट्रिक वाइज और आपको चार्ट वाइज ऐसे मिलेंगे, इससे आपको डेफिनेटली एग्जाम में फ़ायदा होना है। तो गाइस स्टार्ट करें। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो देखिए, मैंने आईसी इंजन का आज पैरामीटर लिया है जो कि डीजल इंजन के लिए है। इसमें जो है एक तरफ पैरामीटर एक तरफ नॉकिंग है, सही है। तो डीजल इंजन में जब कंप्रेशन रेशो बढ़ेगा, सही है, कंप्रेशन रेशो बढ़ेगा तो नॉकिंग घटेगी। पावर आउटपुट बढ़ेगा तो नॉकिंग घटेगी। इंजन स्पीड बढ़ेगी तो नॉकिंग बढ़ेगी। ऑब्वियसली जब इंजन की स्पीड बढ़ेगी तो नॉक ज़्यादा होगा, सही है। और जो है अपना सुपर चार्जिंग जब हो जाएगी इसमें डीजल इंजन में, तो इसमें नॉकिंग कम हो जाएगी। इनलेट टेम्परेचर और प्रेशर बढ़ेगा तो नॉकिंग कम हो जाएगी, सही है। सीटी नंबर तो होता ही है भैया, इसका इम्पोर्टेंट इनलेट हो गया। अब नेक्स्ट आ गया अपना सीटी नंबर और डिले पीरियड। सीटी नंबर बढ़ेगा तो नॉकिंग कम हो जाएगी और डिले पीरियड बढ़ेगा तो नॉकिंग बढ़ जाएगी, सही है। तो गाइस, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, सही है। एक बार इधर से ले लीजिए, एक बार इधर से ले लीजिए। तो गाइस या फिर लिख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये एग्ज़ाम में ज़रूर आता है एक ना एक क्वेश्चन इसका। और जो है ये पूरी मेरी मैकेनिकल की जो प्लेलिस्ट है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, देखना मज़ा आ जाएगा। चाहे आपसे आता भी हो, लेकिन एक बार देखना ज़रूर, आपके दिमाग में ऐसे बैठ जाएगा एक एक टॉपिक, जैसे कि आपको दोबारा रिवाइज करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो इसलिए इसका नाम यूनिक, ये पूरा यूनिक चैनल है गाइस, ऐसा आपको मिलेगा ही नहीं। आप पढ़ लीजिए, 1.5 घंटे क्लास पढ़ लीजिए। और मेरे एक वाटर ड्रॉप नाम जो दिया है मैंने, छोटी छोटी 2-2 3-3 मिनट के लेक्चर देखिए, 100-150 चलेगी ये सीरीज। आप इसे देखते हुए जाएंगे और 100% आपको एग्जाम में तुरंत क्लिक कर जाएगा। तो गाइज, मैंने एसएससी जेई की 2019 का पेपर का बहुत डिमांड थी, वो भी अपलोड कर चुका हूँ, जो कि ना तो गूगल पे है ना यूट्यूब पे मिलेगी। उसका भी लाइव उठाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में। और मैं डेली 50 डेज की मॉक टेस्ट सीरीज चला रहा हूँ, जो कि हूबहू पेपर की तरह है। उसको दीजिए और उसकी डिटेल सॉल्यूशन देखिए, बहुत ही अच्छे हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। तो उसे दीजिए और उसका भी फ़ायदा उठाइए। तो थैंक यू गाइस, अगली सिली मिस्टेक मैकेनिकल सीरीज में हम मिलेंगे बहुत अच्छे टॉपिक के साथ। थैंक यू गाइस। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और जुड़ के देखिए, आपको मज़ा ना आए तो कहना, सब्सक्राइब करके चले जाना। एक और सब्सक्राइब करके तो देखिए, आपके हाथ में क्या जा रहा है। थैंक यू गाइस, आपके भले के लिए कहने पड़ रहा है मुझे। थैंक यू गाइस, बाय।